हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Infinix Hot 30i एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो ना एक काम और करना है। देखिए आपके फोन का ये जो अगर साइलेंट मोड एक्टिवेट है तो इसे आपको साइलेंट मोड से अपने फोन को हटा देना है। ठीक है ना, इससे हमारे फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। आपको एक काम और करना है, देखिए आपके फोन का जो ब्लूटूथ है अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे भी आपके फोन में से स्पीकर की साउंड की आवाज नहीं आती है। ठीक है ना, तो ब्लूटूथ भी बंद कर देना है। और अगर आपके फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू रहेगा ना तो इससे भी आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती। ठीक है, तो ये कुछ सेटिंग्स मैंने आपको दो तीन बताई है। ये सेटिंग्स में से कोई भी सेटिंग अगर आपकी चालू रहेगी तो इससे आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती। ठीक है, इनको आपको बंद रखना है। आपको इन्हें तभी चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, तभी चालू करना है, अदरवाइज इन्हें बंद रखना बाकी समय। ठीक है ना, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का जो है सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर चेक कैसे करना है, अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे नीचे सिस्टम पे आपको टैप करना है। ठीक है, इसके अगले पेज में आपको सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो इस वाले पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, आपको एक काम और करना है। देखिए आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है किसी ब्रश से। ठीक है, देखिए होता क्या है कि स्पीकर में जो है ना थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसकी वजह से भी स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम आती है। ठीक है ना, तो आपको अपने इस मोबाइल फोन के स्पीकर को किसी ब्रश से हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। ठीक है ना, अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, देखिए आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस अगर काम नहीं करता है तब आपको अपने फोन को रीसेट करना है। अदरवाइज आपको अपने फोन को रीसेट करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। ठीक है, मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे आपको टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, लेकिन यहां पर आपको मोबाइल फोन को ना रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको यह ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात यह ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही फोन को रीसेट करना है। ठीक है, इस वीडियो में जितने प्रोसेस मैंने आपको बताए सारे आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।